चल रहा है। यदि पानी भरा है आपकी पूरे सोसाइटी में, कैसे भरा है, कब आया ये पानी? हाँ, काफी बारिश हुई थी, लेकिन उस दौरान तो थोड़ा पानी था, लेकिन अब जमुना के शायद छोड़ा गया है पानी, तो उसी से सारा भरा है। सुबह तक इतना नहीं था, लेकिन एकदम भरता चला गया है काफी अचानक से। हाँ, कैसे निकाला गया, किस तरीके से? अभी रेस्क्यू इस तरीके से किया गया है, बोट से लेके हमें बाहर निकाला है। ये तो प्राकृतिक आपदा है और इसके लिए सब तैयार होते तो शायद ऐसा नहीं होता।